नमस्कार। आइए सुनते हैं भावों के अनूठे शिल्पकार कवि मायामृग की दो कविताएं। पहली कविता, माँ के रहते क्यों बड़ा होना है मुझे। धीरे धीरे बड़ा हो रहा हूँ मैं, वैसे नहीं जैसे धनपति हो जाते हैं बड़े, या कि प्रतिष्ठा पाकर हो जाए कोई बड़ा कवि। बड़ा हो रहा हूँ जैसे बड़ा होता है बच्चा, जैसे बड़ा होते होते होता है पेड़। कविता बड़ा कर रही है मुझे, जैसे माँ करती है, जैसे धरती करती है। कविता में है थोड़ी सी नमी, जैसे माँ की आंखें भीग जाती हैं कभी कभी बिना वजह। उष्णता बस इतनी सी कि बनी रहे गोद जितनी गर्माहट। करने को गुस्सा भी करती है, डांटती है, हाथ भी उठाती है कविता। पर माँ की मार से कौन मरता है भला। डरता जरूर हूँ, कभी कभी रूठ जाता हूँ, शिकायत करता हूँ और सबसे कहता फिरता हूँ अपनी कहानी। मना लेती है, पता है उसको हर कहानी में भी कविता ही ढूंढ रहा होऊंगा। मैं चाहता हूँ एक दिन बड़ा आदमी बनना। समझाती है ना, बड़ा आदमी नहीं, बड़ा होकर आदमी बनना। ऐसा कहकर इशारे से दिखाती है दूर बड़ा हुआ पेड़। मैं लिपट जाता हूँ बच्चा होकर। बच्चा हूँ इसलिए गोद में उठाती है, बच्चा हूँ इसलिए बड़ा कर रही है कविता मुझे, जैसे माँ करती है बड़ा, जैसे धरती करती है। अगली कविता है, याद है तुम्हें। आज उसी गली से 2 बार गुजरा, जिस गली से गुजरते हुए हर बार ठिठका। पहले एक पल को, फिर बरस, फिर उम्र भर। रास्तों के अपने अर्थ होते हैं, गुजरो तो समझ आता है, न गुजरो तो भी। उस पेड़ के नीचे आज भी सुस्ताया, जिसके हरेपन के नाम पर हमने शपथ ली। शपथ भी शेष रही, हरियाली भी। पेड़ और मैं एक सा सोच रहे थे, पर बोला कोई नहीं, न मैं न पेड़। कस्बे के बाहर बहती नहर का पानी आज भी गंदला था, पर तुम्हारा तर्क अच्छा लगता है कि पानी तो पानी है, गंदलापन पानी का हिस्सा नहीं। मैंने पानी की हंसी सुनी। तुम खिलखिलाए थे ना उस रोज। तुम हंसते हो तो धूप चमकती है। ये बात खुद धूप ने कही। सर्द सुबहों में धूप गुम थी। तुम इतने उदास क्यों होते हो। मैं आज फिर डाक खाने गया, तुम्हारे उस खत का पूछने जो तुमने लिखा था, पर तुम्हें याद नहीं कि डाक में डाला या नहीं। मैं तुम्हें याद नहीं करता, बस उस चिड़िया के बारे में सोचता हूँ जिसे देखकर हमने उड़ने का अर्थ समझा।
तुमसे बस इतना पूछना था, उस चिड़िया के पंखों का रंग याद है क्या तुम्हें? उम्मीद है आपको ये दोनों ही कविताएं पसंद आई होंगी। फिर मिलते हैं एक और नई कविता के साथ। नमस्कार, सायोनारा।